हेलो गाइस मित्रों केम छो बता मित्रों हम मजा मत छो धर्मेश भापरी मारे यूट्यूब चैनल अनलिमिटेड क्रिएटर चैनल में आपको हार्दिक स्वागत करें तो अपने नवा लोग साथी हमिए तो आपने आज रामदेवरा राजस्थान में आया चूना रणुजा गुजरात में बोला जाता है चूना रणुजा तो वहाँ का हम जा रहे हैं वहाँ पहुँच ही गए और अब आप देख सकते हैं हम गली में जा रहे ट्रेन से जाते हैं अहमदाबाद से साबरमती से ट्रेन हमने पकड़ी थी तो अब राजस्थान हम पहुँच गए रामदेवरा गाँव है वहाँ से चलने का रास्ता आप देख सकते हैं कितना सुंदर है वो वहाँ त्यौहार होता है तो अब वहाँ भीड़ होती देख है देख रहे हो आप वहाँ भीड़ होती अब तो भीड़ नहीं है तो अभी तो अभी तक बजे थे लगभग ग्यारह बारह बजे बज गए थे तब वहाँ पहुँच गए थे वहाँ हमने गए देखा मंदिर और प्रसादी लिए और प्रसादी लिए आपने तो हमारे गुजराती जैसे थे वह ऐसे गरबा लेते थे, थे तब तो जो गरबा लेते आप तो गरबा थोड़ी देर जोया पी निकली मंदिर न दरवाजे तरफ जवी थी तो चलो अपने दरवाजा तरफ जाए तो तेज दुकान भी देख सकते हो वहाँ खिलौने बिलौने या प्रसाद जैसे आप कुछ खरीद सकते हो अपने जरूरतमंद के लिए जो जो चीजें जरूर पड़ती है वो हम खरीद सकते हैं तो आप देखो बहुत बढ़िया है वहाँ जाके देखो मजा आएगा राजस्थान मुझे तो मजा आया मैं राजस्थान घुमा बहुत मजा आया रामदेवरा रा उसमें जूना रणुजा हमारे गुजरात में नवा रणुजा है वहाँ जूना रणुजा कहते हैं वहाँ तो जूना रणु रणुजा कैसे तो कोई नहीं ओढ़ के रामदेव कैसे हम कहेंगे ना तो हमको पहचानेंगे तो दुकान आती है हम जाते हैं मंदिर के दर्शन करने मैं तो पहले से दर्शन करने गया ना तो मुझे ऐसा लगा कि नहीं पहली बार मैं ऐसे दर्शन किया गुजरात से दूर गया मैं दूसरे राज्यों में बो मुझे तो बहुत मजा आया तो मंदिर का द्वारा आगे देख सकते हैं हम अब वहाँ से हम अंदर जाएंगे और अंदर हाँ मुझे पहले लगा कि वहाँ अंदर वीडियो उतरना अलाउड नहीं होगा फिर अंदर जाके देखा तो सब लोग फ़ोटो खींच रहे थे वीडियो बना रहे थे तो मैंने सोचा मैं भी वीडियो बना रूँ तो देख सके ऐसे गोल गोल घूम कर जाना पड़ता है हमको वहाँ मज़ा आता है घूम कर जाना इसलिए वो भीड़ नहीं होती तो अभी वहाँ जाके ठेठ जाके जब दर्शन करते हैं ना बहुत भीड़ हो जाती है मुझे तो बहुत मज़ा आया मैं गुजराती हूँ तो अभी मेरे को अभी घर में वापस आए वीडियो बना रहा हूँ आप देख सकते हैं मुझे हिंदी बोलना आता हिंदी सीख गया गुजराती भूल ही दियो एवं थी एट गुजराती ना शब्द गुजराती रहते तो आप जो भीड़ से मुझे लगा कि वहाँ समाधि के वीडियो है बाबा रामदेव की वो नहीं उतारने देंगे पर नहीं वहाँ मुझे लगा सब वीडियो बना रहे तो मैंने लगा मैं भी वीडियो बना लूँ तो चलो बाबा के दर्शन करते हैं कैसे हो आप सब लोग लाइक शेयर सब्सक्राइब करके जाना अनलिमिटेड क्रिएटर चैनल है मित्रों तो देख सकते मैंने वीडियो बनाई खींची और फोटो भी है देख सकते मज़ा आ गया बाबा के दर्शन करके जीवन धन्य धन्य हो गया और हाँ आगे जाके मस्त मज यार मज़ा आता ऐसा घोड़ा है देख सक अभी पूरा मैं लेता हूँ चांदी का कहते वहाँ चांदी का घोड़ा वहाँ एक गार्ड है देख सकते आप और हम बाहर गए वहाँ से हम आप दर्शन करेंगे देखो ये फोटो है रामदेव पीर की बाल बालक थे तब की दोनों भाई है वहाँ उसकी बहन लगती वो उसकी माता है ये सब फोटो ये वहाँ नेम भूल गया हूँ कोई बात नहीं दर्शन सब भी किए मैंने देखे फोटो के वो कंगन में से जाना पड़ता है, देखे मैं भी कंगन से जाऊंगा आप देख सके थोड़ी देर में मैं भी जाऊंगा कंगन से मेरे को तो पीठ में से ना ए लगी ना ऊपर खसड़ाया मैं तो बहुत मजा आया हो ये मेरे सब हमारे साथ गए थे मेरे बने भी मेरी बोन देखो मेरा छोटा भाई है और मेरा पत्रिजा के साथ है वो मैं हूं। देखो जा रहा हूँ आप देख सकते बस वो कसड़ा है तुम्हें अंदर वहाँ आने तो ये दाँत काटिन मैंने मेरे को जाना पड़ा वहाँ रोना तो नहीं अच्छा लगता अब मैं वीडियो मैं बनाऊँगा मेरे दोस्त के हाथ में फ़ोन लेके मैं बनाऊँगा उसका नाम मित से तो आप देख सकते वीडियो मेरी बोन निकल गई अब अब हर सद मेरा भाई भतीजा हिंदी में बोलते हैं भतीजा देख सकते अब मेरा बड़ा भतीजा ये ब्लू शर्ट में पेरा है जो चश्मिस वाला आप देख सकते हैं जो एक झटके में निकल गया वो उसका कुछ फर्क ही नहीं पड़ा वो निकल ही गया और सब छोटे मोटे सब मंदिर के द्वार ले लिए हमने दर्शन करने के लिए वहाँ बस हमने वहाँ एक भाई थे वहाँ हम बैठे और वहाँ रामदेव बाबा का दौरा याद रह गए वहाँ हमने जा ना खरीदा इतना वहाँ सुविधा ऐसी थी ना नो पूछो बात बस तो सुविधा अच्छी थी वहाँ हम सब लोग जय जय जो भी गए थे उसने दौरा बंधाया बाबा रामदेव पीर का आप लोग जाओ बढ़िया मस्त अहमदाबाद से जो हम गुजराती होते तो अहमदाबाद से आठ बजे चले जाओ आठ बजे बस आ जाती है बस में बैठ जाओ लोकल डबे है वाले डबे या लोकल डबे तो वहाँ जा आप जा सकते हो दस बजे सवा दस बजे वो ट्रेन ऊपर थी और सीधा सुबह दस बजे ग्यारह बजे साढ़े दस बजे के रामदेवरा उतार दे दी वो ट्रेन बदलने की ज़रूरत नहीं है हमको सीधे ही जाना पड़ता है और शा सा, शाम को जब दस बजे सवेरे उतरे तब तीन पाँच छः घंटे घूमकर और शाम को पाँच बजे ट्रेन आती है पाँच हाँ पाँच पाँचने भी से आती है ट्रेन तो वहाँ टिकट लेके फिर बैठ जाना और सुबह पाँच छः बजे उतर देते दे। और आज हमें पाँच छः बजे ट्रेन से उतरे तो अब हम घर पर आ गए अहमदाबाद से हम बोटा जिले में आ गए हमको रामदेव पीर के बाबा के दर्शन करने बहुत बढ़िया मज़ा आई तो आप छोटे मच्छे दर्शन देखो बाबा के रामदेव के पीर के दर्शन घोड़ी के दर्शन ढोल के दर्शन तो आप देख सकते हैं बहुत मजा है वहाँ से हम गए गए आप देख सकते हैं बाहर द्वार और वहाँ से पांच गाय वाले पांच वा, पाँव वाली गाय देख सकते हैं और वहाँ तालाब है तालाब का नाम भी मुझे पता नहीं घूमने का मजा आया बस राजस्थान जाओ ना तो वहाँ जाना पड़ता है मजा आएगा ये साल तो मजा आए तो जाएंगे नो दूसरे साल तो जाएंगे और हम वीडियो बनाई नहीं बोल गए थे और कहते हमने मेरे मम्मी पापा ने हमारा सामये गुजराती में कहे रीते कर फोटा ने घोड़ा ने चांदलो बांदोलो कर फूल हारा पेहरा मारी बहन ने चांदला तो बता मित्र हमारे राजस्थान गया था हम दूरदर्शन करके आते तो ये चांदला बांधला सब माताजी का पगे ला कर हम जाते हैं तो हम थोड़ा सॉन्ग भी डाल देंगे इसमें अच्छा लगेगा हमको सॉन्ग तो हम चलो चलो जल्दी जल्दी हम हम इसको आगे बढ़ाते हैं फूल से हमारा स्वागत किया हो झूठ नहीं बोलूँगा आप वीडियो में देखना बड़ा बड़... बड़... बड़ा मज़ा आया घर आके भी हमको ऐसा लगा कि राजस्थान रोकन तो बहुत मज़ा आएगा पन क्या करें हमको इधर आना ही पड़ेगा वह जहाँ भी जाओ लौट घूम कर हम यहाँ ही आते हैं अब देख सकते हैं फुल्स के स्वागत के हम बाबा रामदेव की फोटो वहां से लाई थी घर में ही थी पर वहाँ याद ही रह गए ना